कभी अचानक से जोर से छींक आई तो समझ लो बॉडी अपना डिफेंस मोड एक्टिवेट कर चुकी है। स्नीजिंग होती है जब नोज में कोई इरिटेंट जैसे डस्ट, पॉलन या वायरस घुस जाए। तब ब्रेन सिग्नल भेजता है और एक हाई स्पीड ब्लास्ट होती है, छींक। ये एक नेचुरल वे है बॉडी का टू क्लीन योर नोज एंड प्रोटेक्ट योर लंग्स। और हाँ, छींक की स्पीड होती है 160 किलोमीटर/h तक। इतना फास्ट कि अगर माउथ ओपन हो तो जर्म्स इजीली स्प्रेड होते हैं। इसलिए अच्छी आदत बनाओ, स्नीज ऑलवेज इन एल्बो या टिश्यू।